Hello students, how are you? Hope all of you are fine at your home. I am Mrs. Manpreet Kaur, your geography teacher from your California public school. Yes, dear kids, today's date is 25th November 2020. And we are doing the 7th class, 7th chapter, industries. And in the previous video, we have to discuss about the fishing industry and automobile industries. And today's we have to discuss about the pollution create due to the industries and what are its precautions to prevent it. So, growth and development of the various types of industries is necessary for the economic growth of any nation. कि industries की development, किसी भी nation की growth की development, that is depend upon the development of the industries. So, जो industrial units से discharge होता है waste, जो which things they have to cause the air pollution, water pollution and other types of the pollution. So pollution due to industries has the adverse effect on the natural environment. Adverse effect on the natural environment. ना हमारे natural environment पर इसका काफी bad effect होता है. So some of the industries which causes the pollution, जो industries that are create the too much pollution and these industries are the iron and steel, chemicals, oil refineries, cement, thermal and nuclear power plants. So these are the main industries that cause the pollution. So most of the industrial jo dumps hai, industrial waste we can say that wo dump karte hain, jisme bahar nikalte hain mercury, arsen, lead. Aur ye residential areas or cooled water bodies mein they have to be leave it. सो इंडस्ट्रीज क्या करती है, वाटर पोल्यूट करते हैं जो अनफिट हो जाता है फॉर द ह्यूमन यूज एंड इन एग्रीकल्चर. ना ही वो ह्यूमन यूज के लिए यूजफुल रहता है और ना ही फॉर द एग्रीकल्चर. सो इंडस्ट्रीज कैन डिस्चार्ज वेस्ट इन फॉर्म ऑफ डिजॉल्व गैसेस और इन द सस्टेंडेड फॉर्म. कहते या तो डिजॉल्व गैसेज के थ्रू हम उसे वेस्ट बाहर निकाल देते हैं या फिर सीधा ही जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है वो डिग्रेड करता है सरफेस वाटर एज वेल एज द ग्राउंड वाटर. जब वो नीचे अंडर सीप हो जाता है, ठीक है, तो जो ग्राउंड वाटर है उसके ऊपर भी उसका इफेक्ट पड़ता है. नेक्स्ट, पोल्यूटेड वाटर कैन कॉज मैनी डिजीजेस. काफ़ी डिजीजेस हमें कॉज होते हैं वाटर पोल्यूशन से, जस्ट एज कॉलरा, डेनेस्ट्री, टाइफाइड एंड लंग कैंसर. सो दीज आर द डिजीजेस डैट इफेक्ट बाय द और डैट आर कॉज बाय द water polluted. So next is, water pollution can also damage the crops and making the soil saline. Soil ko kharab karti hai, jisse kya hota hai, death of the aquatic life. Jo aquatic life hai uski death ho jati hai, means marine life, the animals that are present in the water. So burning of coal or discharge of various type of gases, ye lead karte hai air pollution. Because harmful gases reduced and they have to mix up with the in the atmosphere and they have to pollute our atmosphere. So it can also modify the composition of the gases in the atmosphere. So gases ki composition may be change lati hain. So some of the major pollutants, kaun kaun si gases hain jo air ko pollute karti hain? नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, लेड ऑक्साइड, डस्ट, स्मोक, फ्यूम्स. सो दीज आर द डस्ट पार्टिकल्स वी कैन सम गैसेस डैट कैन पोल्यूट द एटमोसफियर. सो इट व्हाट थिंग्स व्हाट व्हेन दे आर प्रेजेंट इन द एयर व्हिच टाइप ऑफ ह्यूमन बींग्स फेस द डिफिकल्टीज. ह्यूमन बींग्स फेस द इरिटेशन ऑफ द आईज, नोज, थ्रोट एंड कैन लेड टू डिजीनेस, वॉमिटिंग, ब्रीथिंग ट्रबल. ठीक है, ब्रीथिंग ट्रबल में आना, आइस में इरिटेशन होना, जलन वगैरह होना नोज में, थ्रोट में एंड डिजीनेस, सुस्ती रहना, हमें नींद सी आती रहना, वी आर नॉट बी फ्रेश अप और एक्टिव नहीं रहते हम, वॉमिट्स या ब्रीथिंग ट्रबल होती हैं. तो कॉन्टिन्यूस अगर ये पोल्यूशन कॉन्टिन्यूस रहता है तो ये आस्थमा, ब्रॉन्चिस या लंग कैंसर वाली जो डिजीजेज है डेट ह्यूमन बींग द कॉट ह्यूमन बींग को हो सकती हैं. सो नेक्स्ट इज द न्यूक्लियर पावर
प्लांट्स डिस्चार्ज द रेडियो एक्टिव वेस्ट इन द वाटर बॉडीज एंड ऑयल स्पिल्स आइदर फ्रॉम द ऑयल टैंकर्स और द ऑफशोर ऑयल फील्ड्स कॉजिंग द पोल्यूशन ऑफ वाटर ऑन अ लार्ज स्केल। या तो कहते हैं रेडियो एक्टिव वेस्ट वो पानी में छोड़ा जाता है तब तो पानी बहुत गंदा हो जाता है, या फिर ऑयल के टैंक्स आते हैं वो कई बार लीकेज होते हैं या कोई एक्सीडेंट के कारण दे हैव टू बी ब्लास्ट सो दैट ऑयल टोटली प्ल्यूट द वाटर। जहां पर वो टैंक जाता है उस वो सारा एरिया वाटर प्ल्यूट हो जाता है। एंड जो हैवी मशीन्स हैं फैक्ट्रीज में डेट आर कॉजेज द नॉइज पोल्यूशन, वो नॉइज पोल्यूशन क्रिएट करती हैं। सो वी कैन नॉट स्टॉप और रिड्यूस द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ द इंडस्ट्रीज। कहते हम इसे स्टॉप नहीं कर सकते, वी कांट बी स्टॉप, हम इन्हें रोक नहीं सकते क्योंकि इसके ऊपर हमारी कंट्री की डेवलपमेंट डिपेंड है। सो वी हैव टू यूज सम प्रिकॉशंस। तो हमने अपने हमारे जो प्लांट्स एंड एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स हैं उनको सेव करने के लिए हमें कुछ प्रिकॉशंस यूज करनी होंगी सो वी कैन रिड्यूस द पोल्यूशन। टू सेव द प्लांट्स एंड एनिमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन लाइफ फ्रॉम द डेडली पोल्यूशन कॉज बाय द वेरियस इंडस्ट्रीज। दाउ इट इज नॉट प्रैक्टिकली पॉसिबल टू एलिमिनेट इंडस्ट्रियल पोल्यूशन, कहते प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है बट वी हैव टू बी प्रिपेयर सम प्रिकॉशंस। सो वी हैव टू बी अडॉप्ट, हमें कुछ प्रिकॉशंस अडॉप्ट करनी होंगी सो वी कैन डू सम प्रिवेंशन। फर्स्ट वन इज वी हैव टू बी ग्रो द मोर ट्रीज। इंडस्ट्रियल रीजन में हमें ट्रीज सबसे ज्यादा ग्रो करनी चाहिए सो इससे क्या है जो डस्ट या स्मोक में है वो रिड्यूस हो जाएंगी एयर में से। नेक्स्ट इज एयर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाने चाहिए ताकि जो भी इंडस्ट्रीज में से एयर गंदी बाहर निकले वो लिटल बिट फिल्टर होकर बाहर निकले। इंडस्ट्रियल वेस्ट एज फार एज पॉसिबल शुड बी प्रॉपरली ट्रीटेड बिफोर डंपिंग इन पिट्स और इन द वाटर बॉडीज। कहते पिट्स से खड्डे खोद कर उनमें फेंकना है तो वो ज़्यादा जो मतलब डेंजरस है वो चीज़ नहीं फेंकनी चाहिए जो वाटर बॉडी में छोड़नी है, मतलब जितना हो सके उतना कम उन चीज़ों को गंदा करें। डैट वेस्ट वी हैव टू बी थ्रो। नेक्स्ट इज ओल्ड एंड एब्सोल्यूट मशीन्स इन द फैक्ट्रीज वर्स्ट बी रिप्लेस्ड। कहते जो ओल्ड ओल्ड मशीन्स हैं ठीक है जिनमें से वॉइस ज़्यादा नॉइस ज़्यादा हो रही है उनको रिप्लेस कर दो, न्यू वन लेकर आओ ताकि जो नॉइस पोल्यूशन है दैट वी हैव टू बी कंट्रोल्ड। नॉन कन्वेंशनल पावर सोर्सेस हमें यूज करने जैसे सोलर एनर्जी विंड पावर एनर्जी, दीज एनर्जीज वी हैव टू बी यूज। जो गवर्नमेंट को है वो नेसेसरी एक्शंस लेने चाहिए ताकि जो भी लार्ज अमाउंट में प्लूटेंट्स को छोड़ रही हैं वो प्रॉपर वे से छोड़े, ज़्यादा ना छोड़ें। जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेपरेटरीज ऑन द चिमनीज के ऊपर प्रेपरेटरीज लगी हुई ताकि जो फैक्ट्रीज में स्मोक वगैरह बाहर निकलते वो थ्रू चिमनी से फिल्टर होकर बाहर जाए। सो दीज आर सम प्रिकॉशंस डैट वी हैव टू प्रिवेंट टू स्टॉप द पोल्यूशन क्रिएट बाय द इंडस्ट्रीज। So hope all of you have watched the video carefully and do the assignment later to this video. So take care. Bye bye.